दोस्तों, हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि शिमला मिर्च 20 दिन में कैसा हो जाता है। और ये 2 दिन हो चुके हैं और ये 3 दिन हो चुके हैं और ये रेड रेड हो चुका है और ये चौथा दिन हो चुका है और ये 5वां दिन हो चुका है और ये 6ठा दिन हो चुका है और ये 7वां दिन हो चुका है। लेकिन इसकी वो ऊपर वाली डाली है क्या है, उसको कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा है। और ये 9 दिन हो चुके हैं और ये ऐसा हो चुका है और पूरे 10 दिन हो चुके हैं और ये 12 दिन हो चुके हैं, 13 दिन हो चुके हैं, ये 14 दिन हो चुके हैं और ये पूरा लाल हो चुका है, एकदम स्ट्रॉबेरी जैसा हो चुका है। आप देख सकते हो 18 दिन